हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि सैमसंग गैलेक्सी A23 फ़ोन में आप लोग कीबोर्ड साउंड को कैसे ऑफ़ कर सकते हो। अगर आपके पास एक सैमसंग गैलेक्सी A23 फ़ोन है और इस फ़ोन में जो है आपको कीबोर्ड साउंड को ऑफ़ कर देना है। अगर आपका जो कीबोर्ड है गाइस, इसमें कुछ टाइप करने से जो है आपका फ़ोन में जो है एक साउंड आ रहा है गाइस, तो कैसे आप लोग इस साउंड को जो है ऑफ़ कर सकते हो ताकि कीबोर्ड में टाइप करने से आपके फ़ोन में कोई भी साउंड ना आए। तो कैसे आप लोग कीबोर्ड साउंड को जो है ऑफ़ करोगे गाइस, तो आज के वीडियो में मैं यही बताऊंगा गाइस आप लोगों को। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कीबोर्ड साउंड को ऑफ़ करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद थोड़ा सा नीचे ही आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस, साउंड्स एंड वाइब्रेशन का। तो इस साउंड्स एंड वाइब्रेशन के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा गाइस, सिस्टम साउंड का। तो इस सिस्टम साउंड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही सैमसंग कीबोर्ड का ऑप्शन मिलेगा। अगर आपके फ़ोन में ये ऑप्शन ऑन रहेगा तो आपके फ़ोन में कीबोर्ड साउंड सुनने को मिलेगा। तो अगर आपको कीबोर्ड साउंड को ऑफ़ करना है तो इस ऑप्शन को ऑफ़ करना होगा। ऑफ़ करने के लिए इस पर क्लिक करेंगे तो जो ये ऑप्शन है वो ऑफ़ हो जाएगा और आपके फ़ोन में कीबोर्ड साउंड भी बंद हो जाएगा। अगर आपको कीबोर्ड वाइब्रेशन भी बंद करना है तो सिस्टम वाइब्रेशन का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे और ये जो सैमसंग कीबोर्ड का ऑप्शन है, अगर ये ऑन रहेगा तो आपके कीबोर्ड में वाइब्रेशन आपको सुनने को मिलेगा। तो अगर आपको कीबोर्ड वाइब्रेशन को भी ऑफ़ कर देना है गाइस, तो इस ऑप्शन को भी आपको यहाँ पर से बंद कर देना है। बंद करने से आपका वाइब्रेशन भी बंद हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने सैमसंग गैलेक्सी A23 फ़ोन में आप लोग कीबोर्ड साउंड को ऑफ़ कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।